लेफ्ट पैर के ऊपर वजन डाल रहे हैं उसमें पेन आ रहा है आपको, जी है ना? जी। एक बार बताइए। फिर से जाइए। चलो एग्जैक्टली इस एरिया में। ओ, 5 सेटिंग्स हो गई है तो 5 ही हुई है ना? मंडे से 5 हो गई, कल तक 5 हो गई, आज 6 सेटिंग है आपका। जी। ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, फिर से रिलैक्स, फिर से रिलैक्स। अब आप आएंगे एक बार चल के देखिए। फिर से जाइए। आज हमारे साथ प्रणय वर्मा जी हैं। इनका एज जो है वो 29 एंड इनका जो प्रॉब्लम था वो अनइवन शोल्डर था। जिम में कुछ वर्क कर रहे थे, उसकी वजह से इनका जो है सबलक्सेशन आया, और सबलक्सेशन के बाद में इनका पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चरल जो बैलेंस है वो पूरा डिस्टर्बेंस उसमें आ गया था। तो आइए इनसे बात करते हैं। मैं बता दूं कि ही इज़ अ वेरी फिट एंड जिम गाय, एंड आप एक आर्मी ऑफिसर हैं, एयरफोर्स ना, एयरफोर्स ऑफिसर हैं। तो आप मेरे को ये बताइए कि आपको जो ये इंजरी हुआ ये कैसे हुआ, लाइक किस समय पे हुआ, उस समय आप क्या कर रहे थे? एक्चुअली ये सिचुएशन हुआ था कि मैं बैक एक्सरसाइज कर रहा था, एंड आफ्टर कंप्लीशन ऑफ माय बैक एक्सरसाइज मैं बाहर नॉर्मल अपने फ्रेंड से बात करने गया। ओके। बैठा, बैठ के उठने पे फिर सीधा वॉक ही नहीं कर पाया। वो अच्छा। मोमेंट था कि वहाँ पर लगा कि बैक मतलब ऐसा हुआ कि क्रैम्प हो गया या फिर कोई प्रॉब्लम हुआ। तो ये इमीडिएट आफ्टर जिम आपको हुआ, मतलब बैठने के कुछ देर बाद? जी, लाइक मैं अपनी एक्सरसाइज सिर्फ कंप्लीट करके मैं सिर्फ बात करने गया था अपने फ्रेंड से जो साथ में वर्कआउट कर रहा था। तो वो बैठा हुआ था स्टेयरकेस पे, मैं नीचे बैठा नॉर्मल, और फिर जैसे खड़ा हुआ तो फिर सीधा नहीं हो पाया। सीधा नहीं होता है। उसके बाद फिर आपने क्या किया? आपका जो नेक्स्ट मूव था, आप किसी तरह घर पहुंचे या फिर उसके बाद आपने क्या किया? उसके बाद ऐसा था कि मतलब मैं थोड़ी देर तक तो ऐसा था कि बेंड होके चल पा रहा था हल्का फुल्का, तो हाफ बॉडी ऐसे बेंड था नीचे, पैरेलल टू द ग्राउंड था अपर बॉडी, और वैसे वैसे करके मैं अपने घर गया। और घर जाने के बाद तो फिर ऐसा हो गया कि बेड पे ही है। बेड पे रहने के बाद फिर शाम में जब जैसे वॉशरूम जाना है या फिर कुछ खाने के लिए उठे, तब मेरे को 2 लोग लगे थे कि मेरे को उठा के ले जाएंगे, उठा के वापस लाएंगे। और उसके बाद हम लोगों ने मेरी सिस्टर थी तो उन्होंने ऑनलाइन ऑर्थोपेडिक से कंसल्ट किया। उन्होंने कहा कि कुछ नहीं है, 2-3 दिन में सही हो जाएगा, और कहा कि आइस पैक लगाना है और एक कोई दवाई। तो आपने 1-2 दिन फिर घर पे रेस्ट लिया? हाँ, 1 दिन किया था। 1 दिन रेस्ट किया। तो आप आपका जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम होने के बाद में आप कितने दिन बाद आपने ये क्लिनिक विजिट किया हमारा? ये एग्जैक्टली आप ये लगाइए कि मेरे को प्रॉब्लम हुआ था संडे को, और मैं मेरे ख्याल से मंडे को आ गया था। तो एक दिन का? हाँ, संडे होल डे मेरा उसमें गया था। फिर मेरे को रहा कि नहीं, ऐसे मतलब मेडिकेशन से मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कि ये क्या कहते हैं आपका मसल्स इंजरी जो है वो सिर्फ मेडिकेशन से सही नहीं हो सकती। फिर मैंने सर्च किया, फिर सर्च करके फिर मैं मंडे से। तो आपको ये कैसे पता लगा? आप मेरे को बता भी रहे थे कि आप किसी को ब्लॉगिंग को, किसी ब्लॉगर को आप फॉलो करते हैं। आपको ये कैसे पता लगा कि अगर ये प्रॉब्लम हुआ है तो ये कायरोप्रैक्टिक जो सेशन है उससे आपका कंप्लीटली ट्रीटमेंट उससे हो सकता है विदाउट एनी मेडिसिन? एग्जैक्टली सर, आप देखेंगे कि कई ब्लॉगर्स हैं जो वर्कआउट फील्ड में भी हैं, प्लस अगर आप स्पोर्ट्स
एंड एंटरटेनमेंट का जितना भी फील्ड है आप फॉलो करेंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि नॉर्मली वो अपने एडजस्टमेंट के लिए जाते हैं कायरोप्रैक्टर्स के पास कि टाइम टू टाइम जो हैवी वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं या फिर जो हैवी वर्कआउट करते हैं उनकी बॉडी थोड़ी सी अनबैलेंस इधर उधर होती है। तो वही मैंने एक ब्लॉगर को देखा था, वो थे उनका बॉडी भी सेम ऐसे ही टेढ़ा हो गया था, एक शोल्डर पूरा हाँ, ऊपर और एक शोल्डर पूरा नीचे जी, है ना? और उनका मतलब वेस्ट से जैसे मेरा हो गया था कि बॉडी एक साइड टिल्ट हो गया था वैसा हो गया था। तो उन्होंने भी वही चीज बताई कि ठीक है, ही वाज लुकिंग आफ्टर कायरोप्रैक्टर। एक टाइम के बाद उनका फिर ट्रीटमेंट चलता रहा। तो मैंने देखा कि उनको मैं फॉलो करता हूँ तो पता लगा कि ओके इससे रिजल्ट मिलता है। और मैं वर्कआउट भी करता था तो पहले मैं फिजियोथेरेपी के लिए ही जाता था, कायरोप्रैक्टिक सेशन के लिए नहीं गया, मतलब मेडिकेशन और ये सब चीज़ को इग्नोर करता था। तो फिर मेरा ये चीज़ हुआ तो मैंने कहा कि ओके एक बार जाते हैं, देखते हैं कि मे बी पॉसिबल कि जल्दी रिकवर हो विदाउट मेडिकेशन हो तो वो बेटर है। ओके। सो आपको लगभग अभी जो यहाँ पे आपका ट्रीटमेंट हुआ है, अभी आप ठीक से चल पा रहे हैं? आपका जो बॉडी का जो अलाइनमेंट था, जो आपका बॉडी का जो बैलेंस था एक, और अभी आपके कितने कायरोप्रैक्टिक सेशन हो चुके हैं? आई थिंक टुडे इज 9th, तो 9 जो है वो सेशन हो चुके हैं। तो सब पहला क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि इसमें आपको जो डिफरेंस फील हुआ वो कितनी सिटिंग के बाद हुआ? लाइक फर्स्ट सिटिंग के बाद हुआ या 2 या 3 सिटिंग के बाद में, कि आपको लगा कि आप टूवर्ड करेक्शन जा रहे हैं? एक्चुअली मैं अगर डिफरेंस की बात करेंगे वो तो फर्स्ट सेशन से ही फील हो रहा था कि ओके यानी कि थोड़ा आपको थोड़ा यानी कि आपको फर्स्ट सेशन में डिफरेंस लग गया था कि अब आपका अलाइनमेंट जो है वो थोड़ा सा करेक्ट हो गया है। लेकिन जो एग्जैक्ट पोस्चर जो आना है 2-3 सीटिंग हुई थी तो मेरी बॉडी स्ट्रेट होनी शुरू हो गई थी। वो थे कि बहुत फिर ये लग रहा था कि ओके टेढ़ा है लेकिन थोड़ा सा है, और विद इन 5 to 6 सीटिंग मेरे ख्याल से सीधा मेरे को फील हो रहा था। वो कोई जब तक नोटिस ना करे तो वो हल्का बहुत माइन्यूट था मेरे ख्याल से। तो मेरे को तो पहले सेशन से ही रिलैक्स होना शुरू हुआ था, तो फायदा था उसमें। कायरोप्रैक्टिक का आज जो एडजस्टमेंट था प्रणय जी का, वो आज 9th सेशन था, और जैसे वो बता रहे हैं कि 5 और 6 के आसपास जाके उनका काफ़ी बॉडी अलाइन हो गया था, लेकिन वो कुछ एंगल पे, बिकॉज एज ए एक्सपर्ट वी कैन ऑब्जर्व मोर कीनली, तो वो कहीं ना कहीं डिफरेंस हल्का सा हम लोगों को दिखाई दे रहा था। बट आज 9th सिटिंग में इट्स कम्प्लीटली हिज बॉडी इज कम्प्लीटली अलाइन। आप देख भी सकते हैं कि दोनों शोल्डर बिल्कुल प्रॉपर एक अलाइनमेंट में हैं, और इनको चलने में बैठने में कोई पेन का आप बताइए, आपको पेन वगैरह इस समय? जैसे आपके शोल्डर तो इवन हो गए हैं, आपका पैल्विक में बैलेंस आ गया है, आपको जैसे वेरी फर्स्ट डे आप पेन की वजह से चल नहीं पा रहे थे, ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे, आपका एडीएल डेली एक्टिविटी जो है वो सारा डिस्टर्ब हो गया था। तो अभी मेरे को ये भी जानना है कि आपका जो पेन है वो तो अब है या नहीं है, मतलब क्या स्टेटस है राइट नाउ? पेन तो नहीं है, पेन नहीं, और नॉर्मल सारे काम मैं कर पा रहा हूँ। बस ये है कि जैसे मेरे को वर्कआउट करना है तो इट में भी पॉसिबल, उसके लिए अब डर भी है थोड़े दिन तो, और वैसा पेन नहीं है जब तक स्ट्रेस नहीं डाल रहे हैं, एक्सट्रीम स्ट्रेस नहीं डाल रहे तब तक कोई अभी वर्कआउट और जिम थोड़े टाइम के लिए आपको रोकना है। कायरोप्रैक्टिक सेशन के लिए काफ़ी सारे जो नए लोग हैं जिन्होंने कभी ट्रीटमेंट लिया नहीं है, दे आर हैविंग फियर इन माइंड के साउंड आती है या वो जर्क देते हैं, तो आपको इस ट्रीटमेंट में आपको कहीं पे कुछ ऐसा फील हुआ कि इससे आपका कुछ इंजरी बढ़ सकता है, या आपको डर लगा हो ट्रीटमेंट लेते समय, या आपका जो फीलिंग है वो है इट्स सेफ एंड इफेक्टिव? मतलब क्या एग्जैक्टली आपकी फीलिंग है? सर एग्जैक्टली पहली बात तो ये कि इट्स अ काइंड ऑफ ट्रीटमेंट। जो लोग मिसकंसेप्ट कर रहे हैं कि हाँ इंजरी हो सकती है, वो चीज़ हटा देनी चाहिए। ट्रीटमेंट है तो ये ट्रीटमेंट की तरह रखना चाहिए। दूसरी बात ये कि इससे हम आप इतना सारा मेडिकेशन ले रहे हैं मसल इंजरीज के लिए, सॉल्ट दुनिया भर का जा रहा है, उल्टा वो मसल को उतना फायदा नहीं कर रहा है, नुकसान नहीं कर रहा बॉडी, लीवर में कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम। तो इस सेशन से पर्सनली मेरे को तो लगता है कि कायरोप्रैक्टिक सेशन इज फार बेटर देन मेडिकेशन फॉर मसल्स एंड जो भी आपकी बॉडी की प्रॉब्लम्स हैं वैसे कि जो आपका विदाउट मेडिकेशन सही हो सकता है। तो मैं हमेशा यही प्रीफर करूंगा कि फिजियोथेरेपी और कायरोप्रैक्टिक सेशन के लिए ही जाएं, उससे रिकवरी आपकी ज़्यादा बेटर होगी, ज़्यादा हेल्दी रहेगी, और रिकवर होने के बाद वो डिजीनेस जैसे होता है कई बार मेडिकेशन के बाद शरीर फूलता है, वो सब चीज़ तो नहीं रहेगा, या मेडिसिन छोड़ने के बाद में वापस पेन आने का चांसेस भी नहीं रहता क्योंकि आप कंटिन्यूस मेडिसिन पे है ही नहीं। सो मेरा लास्ट क्वेश्चन यही होगा कि आपको आपका जो ये ट्रीटमेंट हुआ है, आप इस ट्रीटमेंट से कम्प्लीटली सेटिस्फाइड हैं? टोटली सेटिस्फाइड 100%। और मेरे साथ के कई लोग हैं अभी कह रहे हैं कि हाँ भाई, मेरे को देख के खुद कह रहे कि हाँ मेरे को जाना था भाई मेरे को, लेकिन पता नहीं था कि कहाँ जाना है, तो अब जाएंगे देखते हैं।
ठीक है पंडित जी, थैंक यू वेरी मच फॉर योर नाइस वर्ड्स।